नमस्कार, न्यूज स्टेट देख रहे हैं आप, साथ आपके मैं हूं ज्योति आर्या। बड़ी खबर से शुरुआत करते हैं बुलेटिन की। कप सिरप मामले में बड़ा एक्शन लिया गया है। कप सिरप कंपनी का मालिक रंगनाथ गिरफ्तार हो चुका है। एमपी एसआईटी की टीम ने यह गिरफ्तारी की है और तमिलनाडु से हुई है आरोपी रंगनाथ की गिरफ्तारी। सूत्रों के अनुसार आरोपी की चेन्नई से गिरफ्तारी हुई है। तो ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। जानलेवा कोल्ड ड्रिंक कप सिरप के खिलाफ जो है अब जो ये मोर्चा है वो लगातार तेज हो रहा है और ऐसे में कोल्ड ड्रिंक कप सिरप का जो मालिक है कंपनी का, वो गिरफ्तार हो चुका है। रंगनाथ को गिरफ्तार कर लिया गया है। एमपी एसआईटी ने गिरफ्तार किया है। तमिलनाडु से रंगनाथ की गिरफ्तारी हुई है। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। सूत्रों के अनुसार चेन्नई से ही गिरफ्तारी हुई है। तो कप सिरप कंपनी का मालिक रंगनाथ गिरफ्त में आ चुका है। पुलिस की अब एमपी एसआईटी ने जो है गिरफ्तारी उसकी की है। बाकायदा पूरी एसआईटी की टीम ने गिरफ्तारी की है और सूत्रों के अनुसार आरोपी जो है यानी रंगनाथ की गिरफ्तारी चेन्नई से हुई है, ये कहा जा रहा है। तो कप सिरप मामले में अब ये बड़ा एक्शन लिया गया है। लगातार हो रही बच्चों की मौत के बाद से प्रशासन से लेकर सरकार तक लगातार अलर्ट मोड पर चल रहे थे। सख्ती बरती जा रही थी एक्शन लेते हुए। अब कंपनी के जो कप सिरप है उस कंपनी के मालिक को गिरफ्तार कर लिया है। और इसी खबर पर भोपाल से हमारे संवाददाता अंकित श्रीवास्तव हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं। अंकित, ये बड़ी कामयाबी भी इसको कहा जा सकता है इस पूरे एक्शन के खिलाफ, जिस तरीके से बच्चों की मौत हो रही थी, अब मालिक की गिरफ्तारी होना। जी बिल्कुल, कहीं न कहीं हम यदि बात कहें तो छिंदवाड़ा में जिस कप सिरप पीने से जो है लगातार बच्चों की मौत हो रही थी, तो उस पर मध्य प्रदेश सरकार भी जो है गंभीर रुख अपनाती नज़र आ रही थी। प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने एक टीम एसआईटी की गठित करी थी, जिसमें वरिष्ठ अधिकारी रखे थे और उन्हें तमिलनाडु के लिए भेजा गया था, क्योंकि कप सिरप तमिलनाडु में बनाया जाता था, वहीं उसकी फैक्ट्री संचालित होती थी। तो वहाँ पर एसआईटी की टीम गई, लगातार जो है जो मालिक है तमिलनाडु का कप सिरप कंपनी का, उसे लगातार तलाश कर रही थी। उस पर 20,000 रुपये का इनाम भी घोषित किया गया था एसआईटी विभाग द्वारा कि यदि कोई उसका पता बताता है तो उसे नगद पुरस्कार 20,000 रुपये दिया जाएगा और उसके नाम को गुप्त रखा जाएगा। लेकिन एसआईटी की टीम जो है रंगनाथ को अब गिरफ्तार कर लिया है। अब उससे पूछताछ की जाएगी। यदि हम बात कहें तो एसआईटी की जांच में कुछ चीज़ें सामने आई हैं, जैसे 100 किलो जहरीला पदार्थ जो है उन्होंने खरीदा था। उस केमिकल को 2 बार खरीदा था 50-50 किलो करके, और उसका पेमेंट जो है गूगल पे, फ़ोन पे या कैश किया था। लेकिन उसका कुछ हिसाब किताब नहीं है कि आखिरकार ये केमिकल क्यों खरीदा गया था, क्योंकि जब भी कोई इतना बड़ा प्रोडक्ट यदि हम दवाइयों के लिए खरीदते हैं तो उसका लेखा जोखा हमारे पास होता है, लेकिन इस केमिकल का लेखा जोखा नहीं है। तो कहीं ना कहीं एसआईटी की जो है अब चिंताएं बढ़ती जा रही हैं कि आखिरकार जो ये रंगनाथ है वो क्या करना चाहता था पूरे मध्य प्रदेश को लेकर, उसकी क्या मंशाएं थी, क्योंकि कप सिरप पीने से कई बच्चों की मौत हो गई है। और उसके बाद लगातार हम देख रहे थे कि मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव भी इसको लेकर चिंतित थे। आज वो नागपुर जा रहे हैं। सबसे पहले वो जो बच्चे हैं जो गंभीर हालत में हैं उनके परिजनों से मुलाकात करेंगे, वहाँ के डॉक्टरों से मुलाकात करेंगे और उनका हाल जानेंगे। इसके पहले डिप्टी सीएम गए थे, शुक्ल पहुँचे थे वहाँ पर, उन्होंने बच्चों का हाल जाना था नागपुर में और अच्छे इलाज के बेहतर निर्देश दिए थे उन्होंने कि बच्चों का जो इलाज है वो बेहतर से बेहतर हो सके। विशेष डॉक्टरों की टीम गठित की गई है जो नागपुर में बच्चों की देखरेख कर रही है। लगातार मध्य प्रदेश सरकार जो है काम कर रही है और इसकी चिंताएं मध्य प्रदेश सरकार के मुखिया डॉक्टर मोहन यादव को कुछ ज़्यादा ही सताती नज़र आ रही, क्योंकि लगातार वो इस और ध्यान अपना दे रहे हैं। तमाम दौरे वो कैंसिल कर रहे हैं। जैसे हमने पहले देखा था कि उन्होंने जबलपुर का दौरा कैंसिल करके वो सीधे छिंदवाड़ा पहुंचे थे जब मौतों का आंकड़ा बढ़ने लगा था। उसके बाद आज भी उन्होंने मुंबई दौरे को जो है बदल कर मुंबई तो जाएंगे, लेकिन सबसे पहले नागपुर जाएंगे, फिर नागपुर से मुंबई जाएंगे, क्योंकि मुंबई में कई स्थानीय कार्यक्रमों में शामिल होंगे, कई वरिष्ठ अधिकारियों से चर्चा करेंगे। तो कहीं ना कहीं जो मुख्यमंत्री हैं सबसे पहले इस मामले को प्राथमिकता से देखते हुए नज़र आ रहे हैं, क्योंकि लगातार हम देख रहे थे कि इस मामले के बाद एसआईटी की टीम गठित की गई थी। मुख्यमंत्री ने तमिलनाडु टीम भिजवाई थी यहाँ से। उसके बाद केंद्र सरकार ने भी जो है
मध्य प्रदेश या तमाम राज्यों की बात करें तो उनके साथ मीटिंग करी थी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से, तो कहीं ना कहीं सरकार इस मुद्दे को लेकर चिंतित नज़र आ रही है और जो भी इसमें दोषी हैं उन पर गाज तो गिरी रही है। अब जो है तमिलनाडु का जो फैक्ट्री संचालक है, जो इस कंपनी का मालिक है, अब वो एसआईटी की गिरफ्त में आ गया है। उससे भी पूछताछ की जाएगी कि आखिरकार उसकी क्या मंशा थी। देखिए, समझना होगा क्योंकि ये बहुत पुराना कप सिरप बताया जा रहा है और इस कप सिरप में अचानक जहर मिल जाना एक बड़ी बात सामने आती है और एक बड़ी कि आखिरकार कुछ इरादा था इस मालिक का और कप सिरप जो बच्चों से पीने के कारण जो मौतें हुई हैं, क्या और भी मौतों का आंकड़ा इसको बढ़ाना था, क्योंकि एक जहर इसने परोसा है। साफ तौर पर हम देख रहे हैं कि कप सिरप पीने के कारण किडनियाँ फेल हो गई थी। उसके बाद लगातार आंकड़ा बढ़ता जा रहा है और ये कप सिरप कहाँ कहाँ इसने पहुँचाया है, क्योंकि ये कप सिरप की यदि हम बात करें तो डॉक्टर्स भी ऐसे नहीं लिखते। डॉक्टर्स भी जो लगातार कंटिन्यू जो कप सिरप चलता है, क्योंकि ये अभी महज तो बनाया नहीं होगा कप सिरप, ये पुराना कप सिरप होगा, ये पुराने दौर से चला आ रहा होगा। इसीलिए डॉक्टरों ने भी इसको कंटिन्यू रखा, इस सिरप को लिखा। लेकिन जहरीला पदार्थ जिस हिसाब से उसकी फैक्ट्री में मिला है, तो उससे कई सवाल खड़े हो रहे हैं कि आखिरकार क्या इरादा था, क्या ये मौतों को एक बड़ा षड्यंत्र था। तमाम स्तर पर जो है अब जो डायरेक्टर है, इस फैक्ट्री का मालिक है, उससे पूछताछ की जाएगी। बिल्कुल अंकित, बात तो आपने सही कही कि सरकार प्रशासन तो लगे हुए हैं, लेकिन तमाम सारे ऐसे सवाल भी हैं जिनके जवाबों को खोजने की कोशिश लगातार की जा रही है कि आखिर ये जहरीला पदार्थ यहाँ पर क्या कर रहा था, क्यों रखा गया था। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि जो कप सिरप अभी सप्लाई हो चुकी थी उसमें भी कितने स्लॉटों में जहर मिला हुआ था, क्योंकि अगर लंबे समय से चली आ रही है इसकी मांग या फिर इसकी डिमांड या फिर इसकी खपत लंबे समय से हो रही है, तो मौतें तो लंबे समय से नहीं हो रही हैं, मौतें तो पिछले कुछ दिनों से ही हो रही हैं। इसका मतलब ये है कि बहुत पुराने स्लॉटों में ना हो करके कुछ नए स्लॉटों में जो अभी अभी ट्रांसफर की गई थी, अलग अलग जगहों पे पहुंचाई गई थी, जाहिर सी बात है उनमें ये जहर की मात्रा ज्यादा रही होगी, इसीलिए बच्चों की जो किडनी फेल की जो समस्याएं वो लगातार बढ़ रही थी और अब मौतों का आंकड़ा भी बढ़ रहा है। जी बिल्कुल, वही हम बता रहे हैं, क्योंकि ये कप सिरप जो है ये खांसी का है और बच्चों को दिया जाता है, क्योंकि रेगुलर कंटिन्यू हम देखते हैं। जैसे अगर हम मामूली एक उदाहरण के लिए बात कहें कि जब हमारा पेट दर्द होता है या हमें किसी प्रकार के दर्द होता है तो हम लोग क्रोसिन गोली खाते हैं। जब बुखार होता है हमें तो क्रोसिन गोली का ऐड आता है, वो हम देखते हैं। लेकिन लगातार जो है पुराने समय से एक चलन चला आता है कि घर में जो हमारे बुजुर्ग होते हैं वो एक पुरानी गोली का नाम जानते हैं और वो कहते हैं कि इसको खा लो। जैसे तमाम उल्टी हो जाए हमें या किसी प्रकार की तबीयत खराब हो तो तुरंत रिलैक्स के लिए गोली जो है घर में रखी रहती है। लेकिन अब वो गोलियां कब जहर बन जाती, क्योंकि पुराने समय की बात कहें तो पुराने स्लॉटों में तो ऐसा कुछ नहीं होता, लेकिन नए स्लॉट में अब जब मालिक ऐसी हरकतें करेंगे तो वो भी कंटिन्यू हम खाएंगे और उसके बाद यदि ऐसी कोई गोली में जहर मिला होगा तो फिर निश्चित तौर पर हमारी भी मौत हो जाएगी। तो अब लेकिन औषधि विभाग जो है अब सचेत हो गया है, क्योंकि लगातार हम देखते हैं कि सबसे बड़ी गलती औषधि विभाग की भी है। जब ये कप सिरप छिंदवाड़ा में पहुंचा था या महज कहीं और पहुंचा था या किसी और स्टेट में पहुंचा था, तब इनको उसकी जांच करनी थी, उसका सैंपल लेना था, क्योंकि तमिलनाडु में तो सैंपल तुरंत आ जाते, लेकिन मध्य प्रदेश में एक बड़ी चिंता का विषय है कि सैंपल 3 दिन में आते हैं। तो कहीं ना कहीं 3 दिन में ये जो सिरप है वो सप्लाई कैसे हो गया, क्योंकि जांच के पहले ही सिरप सप्लाई हो जाते हैं, बिकना शुरू हो जाती है, लेकिन स्वास्थ्य विभाग की ओर से रिपोर्ट नहीं आती। तो एक बड़ी चिंता का विषय है। हालांकि जो मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव, उन्होंने भी इस विषय पर संज्ञान लिया है और अब जो मध्य प्रदेश में भी एक नई मशीनरी जो है स्वास्थ्य विभाग को दी जाएगी, जिसमें जो जांच है वो तत्काल आ पाए, कुछ घंटों में ही जांच आ पाए, इसके लिए भी अथक प्रयास जो है स्वास्थ्य विभाग द्वारा किए जाएंगे। बिल्कुल अंकित, और जांच का एक दायरा तो होना ही चाहिए, क्योंकि हर रोज अनगिनत दवाइयां ऐसी होती है जो मार्केट में आती हैं और फिर डॉक्टरों से उनकी साठगांठ बैठा करके उसको डिस्ट्रीब्यूटर के द्वारा सप्लाई किया जाता है। हर किसी की जांच हो और जल्द से जल्द रिपोर्ट आए। बने रहिएगा आप। एक और सहयोगी हमारे साथ जुड़ रहे हैं, छिंदवाड़ा से महेश चांडक हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ रहे हैं। महेश, देखिए, एक बड़ी कामयाबी तो अब हाथ लग ही चुकी है कि रंगनाथन को गिरफ्तार कर लिया जा चुका है। अब इससे ये अनुमान लगाया जा रहा है कि कई सारी कड़ियां और खुलेंगी इस मामले को लेकर। आपके पास कोई अपडेट? बिल्कुल ये बात सही है कि छिंदवाड़ा में जिस तरह से 22वें बच्चे की मौत अभी कल हुई है और उसके कारण अब संख्या आंकड़ा है, तो कहीं ना कहीं चिंता का विषय तो है ही।
साथ में जो एसआईटी की टीम गई थी उसने रंगनाथन गोविंदम जो इस सिरप कंपनी का है, श्रेयस फार्मास्यूटिकल्स कांचीपुरम चेन्नई का जो मालिक है, तो चेन्नई से लगभग 1250 किलोमीटर दूर से पुलिस एसआईटी की टीम जो छिंदवाड़ा से गई थी उसने उनको अरेस्ट किया है और अरेस्ट करके अब उनको छिंदवाड़ा लेकर के आएंगी, जहां पर परासिया कोर्ट में उनको पेश किया जाएगा। अब लगभग ये बड़ी सफलता है और साथ में एक और अन्य व्यक्ति को भी पुलिस ने एसआईटी की टीम ने अपने साथ गिरफ्तार किया है उनको, और उनको भी साथ में लेके आई थी। अब इस मामले में पूरी जांच का खुलासा तभी होगा जब एसआईटी की टीम छिंदवाड़ा आएगी, और चूंकि उसकी फैक्ट्री को सील कर दिया गया है तो अब वहां पर भी जो तमिलनाडु सरकार के साथ जो मध्य प्रदेश की सरकार मिलकर के आगे की जो कार्रवाई करेगी वो अब एक देखने वाली बात होगी, और आगे के उसके रिजल्ट जो भी होंगे वो सब सामने आएंगे। परंतु फिलहाल अभी बड़ी सफलता एसआईटी की टीम को मिल रही है, जो इन्होंने श्रेयस फार्मास्यूटिकल्स कंपनी के रंगनाथन गोविंदम को गिरफ्तार करके अपने कब्जे में लिया है और अब उसको लेकर के छिंदवाड़ा आने वाली है। बिल्कुल जाहिर तौर पर। लेकिन महेश, अगर छिंदवाड़ा की हम बात करें तो छिंदवाड़ा में अब तक कितनी मौतें हो चुकी हैं और कितनी सख्ती बरती जा रही है? जो बच्चे बीमार हो रहे हैं अब धीरे धीरे, क्योंकि मौसम भी अब ऐसा ही चल रहा है कि सर्दी जुकाम खांसी आम हो जाता है बच्चों के अंदर, तो ऐसे में कितनी सावधानियां पेरेंट्स बरतते हुए नजर आ रहे हैं और अस्पताल प्रशासन बरतते हुए नजर आ रहे हैं? बिल्कुल ये बात सही है कि छिंदवाड़ा में अब तक टोटल जो है, कल तक 20 का आंकड़ा था जब डिप्टी सीएम यहाँ पर छिंदवाड़ा आए थे, और 2 की मौत और हो गई। इससे बढ़कर अब संख्या 22 पहुंच गई है, और लगभग नागपुर में अभी 5 से 7 जो हैं वो भर्ती हैं, मरीज जो जिंदगी और मौत से जूझ रहे हैं। वहीं छिंदवाड़ा जिला अस्पताल के हाल अभी बिल्कुल खराब हैं। 40 से पीड़ित आ रहे हैं लगभग, उनके इलाज के लिए पर्याप्त व्यवस्था नहीं है। कल डिप्टी सीएम को एक बात, तत्काल उन्होंने सिविल सर्जन को लापरवाही के चलते उनको हटा भी दिया, परंतु अभी डॉक्टरों की कोई पोस्टिंग ऐसी नहीं हुई है कि जो जिला अस्पताल में जांच कर सके। मेडिकल की जो प्रैक्टिस कर रहे हैं डॉक्टर वही करते हैं, और जब कोई भी मीडिया वाला जाता है तो वो कोई बात जानकारी देने से हमेशा इनकार कर देते हैं। तो एक्चुअली वस्तु स्थिति से अभी छिंदवाड़ा के अस्पताल से अवगत नहीं हुआ जा पा रहा है, जिसके कारण भी और भी कई समस्याएं खड़ी हो रही है। परंतु लगभग पिछले 3 दिनों में 100 से ज्यादा बच्चे जो हैं सर्दी जुकाम और खांसी से पीड़ित जिला अस्पताल पहुंचे, और ऐसे ही प्राइवेट स्थानों पर भी लगातार भीड़ बनी हुई है डॉक्टरों के यहाँ, जहाँ पर भी इनके इलाज अभी जारी है। पर लगभग कहीं ना कहीं अब ये मामला जो है कप सिरप वाला छिंदवाड़ा में बहुत बढ़ता जा रहा है, और मध्य प्रदेश में जिस तरह से 22 मौतें अब जिसमें टोटल 19 छिंदवाड़ा में हुई है, वो कहीं ना कहीं चिंता का विषय है। बिल्कुल जाहिर तौर पर चिंता का विषय तो है, लेकिन प्रशासन और सरकार की हम सजगता और सतर्कता दोनों देख सकते हैं, और यहाँ पर पेरेंट्स को भी बहुत सतर्क रहने की जरूरत है, जैसा कि गाइडलाइन भी पहले से आई हुई है। बने रहिए महेश, आगे भी आपसे तमाम जानकारी लेंगे, क्योंकि अंकुर भी हमारे साथ, अंकित भी हमारे साथ बने हुए हैं। अंकित, देखिए जैसा कि महेश भी कह रहे थे कि बीमार होने का आंकड़ा लगातार बढ़ रहा है, ऐसे में संभावना ये है कि मौतों का आंकड़ा और भी बढ़ सकता है। लेकिन हम भोपाल और अन्य जगहों की बात करें तो कितनी सतर्कता पेरेंट्स की तरफ से बरती जा रही है उस गाइडलाइन के आने के बाद से, जो सरकार की तरफ से जारी की गई थी, और अस्पताल प्रशासन कितना सजग है, डॉक्टर कितने सजग है खासकर? देखिए यदि राजधानी भोपाल की बात कहें तो राजधानी भोपाल में भी मौसमी बीमारी का कहर बढ़ता जा रहा है। सर्दी जुकाम, हाथ पैरों में दर्द, ये आम बात हो गई है, क्योंकि लगातार हम देख रहे हैं कि जिला अस्पताल सहित प्राइवेट अस्पतालों में मरीजों की संख्या अब बढ़ती जा रही है। वहीं मरीजों को एक डर भी सताता नजर आ रहा है। जैसे हमने जब मरीजों से बात की थी तो उन्होंने कहा था कि अब खांसी का सिरप पीने से हमें डर लग रहा है, हमें ये सोच रहे हैं कि जो पुराना इलाज हुआ करता था अदरक और शहद का, उसे उपयोग करें।